हेलो दोस्तों, आप सबका स्वागत है आपके अपने चैनल में। दोस्तों, आज मैं बहुत ही महत्वपूर्ण टॉपिक लेके आई हूँ। आज हम बात करेंगे किडनी के बारे में, यानी गुर्दे के बारे में। दोस्तों, आज हम बात करेंगे कि कैसे आप किडनी को अच्छी तरह स्वस्थ रख सकते हैं और कैसे इसकी मरम्मत कर सकते हैं। दोस्तों, यूँ तो हम सब जानते हैं कि किडनी के लिए सबसे अच्छी मरम्मत डायलिसिस है, लेकिन इसमें बहुत पैसे भी लगते हैं और साथ ही ये बहुत तकलीफदायक होता है, जो हर इंसान के लिए पॉसिबल नहीं है। लेकिन मैं एक ऐसी औषधि बताने वाली हूँ या एक ऐसा नुस्खा बताने वाली हूँ जिसके उपयोग से आप अपने किडनी को हमेशा के लिए स्वस्थ रख सकते हैं और आप जी सकते हैं निरोग जिंदगी। दोस्तों, इसके लिए आपको ज़्यादा पैसे भी खर्च नहीं करने पड़ेंगे और ना ही आपको तकलीफ सहनी पड़ेगी। लेकिन दोस्तों, याद रखिए कि आपको हमेशा पानी ज़्यादा पीना चाहिए, क्योंकि किडनी हमारे खून को साफ करने का काम करता है। हम जितना पानी पिएंगे वो हमारी किडनी के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होगा। आप सब जानते हैं कि हमारा बॉडी 72% पानी से बना हुआ है, इसलिए हमें ज़्यादा से ज़्यादा पानी का सेवन करना चाहिए। दोस्तों, मैं आपको बताऊंगी कि रसोई में यूज़ करने वाले बेकिंग सोडे से भी आप अपने किडनी की मरम्मत कर सकते हैं। अगर आप सोचते हैं कि बेकिंग सोडा सिर्फ आपके खाने के काम आता है और ये सिर्फ खाना बनाने के काम आता है, तो दोस्तों मैं आपको बता दूं कि इससे हमें बहुत सारे फ़ायदे होते हैं, जिनमें से एक है किडनी को साफ़ करने के फ़ायदे। अगर आप रोज़ाना बेकिंग सोडा का यूज़ करते हैं तो इससे आपकी किडनी कभी भी इफ़ेक्टेड नहीं होगी, यानी आपके गुर्दे को कोई नुकसान नहीं होगा। लेकिन दोस्तों, अगर आपकी पाचन शक्ति कमज़ोर है, आप खाना पचा नहीं सकते हैं, तो याद रखें इसका उपयोग रोज़ाना ना करें, नहीं तो इससे आपको मतली हो सकती है, जो आपके लिए बहुत ही परेशान करने वाली चीज़ है। दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि अगर आप रोज़ाना बेकिंग सोडा का इस्तेमाल करते हैं या फिर नियमित रूप से बेकिंग सोडा का इस्तेमाल करते हैं, तो इससे आपको किडनी की समस्या नहीं होगी। इसमें सोडियम बाइकार्बोनेट होता है, जो हमारे शरीर के लिए बहुत अच्छा होता है। अगर आपको किडनी से रिलेटेड कोई भी समस्या है तो आप ज़्यादा से ज़्यादा पानी पीजिए, क्योंकि इससे आपकी किडनी की समस्या दूर हो जाती है। आप कभी भी डिहाइड्रेशन के शिकार ना हो और ना ही अपने शरीर में पानी की कमी होने दे। ऐसे करने से आपको किडनी की समस्या हो सकती है। दोस्तों, अगर आप रोज़ाना कम से कम 4 से 5 लीटर पानी पीते हैं, हरी पत्तेदार सब्जियां खाते हैं, 1 गिलास फल का या 1 गिलास सब्जी का जूस पीते हैं, तो आपको किडनी की समस्या नहीं होती। साथ ही दोस्तों, याद रखें कि आप हेल्दी भोजन खाएं, जिससे आपको बहुत सारे पौष्टिक तत्व मिले। इससे आपको ना सिर्फ आपकी किडनी बल्कि आपके पूरे शरीर के लिए बहुत फ़ायदा मिलता है। उम्मीद करती हूँ दोस्तों कि अब आप बेकिंग सोडा के यूज़ से आप अपने किडनी को साफ़ कर सकते हैं, इसकी मरम्मत कर सकते हैं और जी सकते हैं लंबी व स्वस्थ ज़िंदगी, वो भी बिना डायलिसिस। तो दोस्तों, उम्मीद करती हूँ आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक करें, कमेंट करें। अगर आप हमसे कुछ पूछना चाहते हैं या फिर आप किसी परेशानी का हल ढूंढ रहे हैं, तो आप हमें कमेंट बॉक्स पर कमेंट कर सकते हैं। दोस्तों, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। हम फिर मिलेंगे आपकी प्रॉब्लम हमारे सॉल्यूशन के साथ। मैं आऊँगी रोज़ाना नए नए घरेलू तरीकों के साथ, जिससे आप अपनी परेशानियों को दूर कर सकते हैं। तब तक के लिए खुश रहें, फिट रहें, हेल्दी रहें। थैंक यू।